वाह, पुलिस वाली गाड़ी बच्चों, पुलिस वाली। वाह, क्या गाड़ी चलती है। ये क्यों नहीं चल रहा है। वाह, पुलिस वाली गाड़ी। ये देखो बच्चों, टैक्सी, टैक्सी का गेट खोलो। ओहो, खुल गया, टैक्सी का गेट भी खुल गया। तो उस साइड का भी खोलो। ये भी खोलते हैं टैक्सी का गेट। वाह, टैक्सी को टैक्सी भाग गई। वाह, क्या टैक्सी थी। अभी पुलिस वाली गाड़ी, उसको चलाएंगे हम। वाह, टैक्सी आ गई, टैक्सी चली गई वापस। वाह, टैक्सी है ना, इसको पीछे खींचने से चलती है टैक्सी। वाह, ये चल गई। वाह, क्या टैक्सी थी बच्चों। अभी जैसे भी चलती हुई जैसे भी। वाह, अभी जैसे भी चलती हुई बच्चों। वाह, क्या चलती है जैसे भी। लाई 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 बच्चों। वाह, क्या जैसे भी चलती है। आगे चलो जैसे भी। वाह, जैसे भी आगे चलती हुई। गिराओ इसको। वाह, क्या जैसे भी चली है। वाह, वाह, जैसे भी ने हेलीकॉप्टर को भी उड़ा दिया। वाह, दोनों को भी उड़ा रही है। वाह बच्चों, ये बहुत अच्छे से कर रही है। और ये गाड़ी कौन सी है बच्चों। देखो देखो देखो, कितनी बढ़िया लग रही है गाड़ी। वाह, क्या गाड़ी है ये। गाड़ी तो मस्त है। वाह, क्या बढ़िया लगती है। वाह, क्या दम मारती है। ये रोबोट वाली गाड़ी लगता है बच्चों। ये रोबोट वाली गाड़ी है। ये देखो, इसको बंद करो। ये बंद किया, बंद हो गया। वाह, ये पीछे चले, पीछे कितना बढ़िया। ओ, इतने सारे हमारे पास खिलौने हैं बच्चों, हमको पता ही नहीं था। वाह, क्या खिलौने हैं, हमको तो पता ही नहीं था बच्चों, हम भूल गए थे। सॉरी बच्चों।